अमेरिका में भी बहुत सारे लोग हैं जो नहीं मानते बात। लेकिन मैं आपको ये बताऊं कि मैंने यहाँ न्यूयॉर्क में, अल्लाह ना दिखाए ऐसा महीना जो मैंने न्यूयॉर्क में देखा है, मैंने यहाँ 34-34 साल के लोगों को वेंटिलेटर पे देखा है। लोग जब वेंटिलेटर पे नहीं जा रहे होते थे, जब ऑक्सीजन पे होते थे और उनका सांस उखड़ रहा होता था, तो हम उनके पास जाते थे कि सर आपको वेंटिलेटर की जरूरत पड़ने वाली है। तो वो हमारे सामने बहाना करते थे, ड्रामा करते थे और अपनी खांसी रोकने की कोशिश करते थे ताकि डॉक्टर को लगे कि मैं ठीक हूँ, ताकि वो मुझे वेंटिलेटर पे ना डाले। लेकिन जब इस ड्रामे के दौरान और अपनी खांसी को रोकने के दौरान उसके सर के पसीने शुरू हो जाते थे, जिसकी वजह से हम कहते थे सर आपको ये करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आपको जरूरत है वेंटिलेटर की। क्योंकि आधे से ज्यादा लोगों को लगता था कि वेंटिलेटर का मतलब मौत है, जो कि बात गलत नहीं है। 80% में वेंटिलेटर का मतलब, मैं कैसे कहूँ कि ये एक तहकीक है और ये मेरा मुशाहिदा भी है कि मौत ही है। लेकिन इसका कोई और हल भी नहीं होता, क्योंकि अगर हम उसको उस वक्त वेंटिलेटर पर ना डालें तो उसका ऑक्सीजन इतना गिर जाता है कि उसका मेंटल स्टेटस पूरा हो जाता है और बड़ी तकलीफ से मरता है। तो यहाँ मैं अभी अपने बहुत सारे लोगों को लूंगा, क्योंकि जो वेंटिलेटर के बारे में लोगों की मिथ्स हैं और जहर के इंजेक्शन, तो मैंने अभी दोबारा हेमाटोलॉजी डॉक्टर की तरफ भी आना है हमारे। अगला मैं डॉक्टर आयशा से बात करूंगा। बहुत शुक्रिया इकबाल, मैं आपके बाद आप जरा हमारे सवालों पे भी नजर रखें, जो नीचे लोग सवालात कर रहे हैं, आप उनकी जरा लिस्ट बनाएंगे और आखिर में ना मैं दोबारा आपके पास आऊंगा। इकबाल ने हमें बहुत साथ दिया इस पूरे प्रोग्राम को मैनेज करने में, बहुत शुक्रिया, जजाकल्ला। और आयशा साकिब, तो मुझे आयशा ये बताएं कि यूके में लोगों ने कैसे कंट्रोल किया है। आई नो कि यूके में भी अमवात हुई थी, लेकिन अब यूके का कर्व बेहतर हो रहा है, इन्फेक्शन कम हो रहा है। ऐसा क्या किया यूके में, आपका क्या मुशाहिदा रहा बीमारी के हवाले से? और दूसरा सवाल आपने मुझे ये बताना है कि मुझे अगर पेट खराब है या मुझे अगर मेरा जहन का तवाजुन का मसला है, तो ये कोरोना तो नहीं है, कोरोना तो सिर्फ खांसी होता है। तो आपने मुझे इस पे भी जरा रहनुमाई करनी है। तो मुझे आप पहले यूके का मुशाहिदा बताइए। अस्सलाम वालेकुम विकास। तो यूके का मुशाहिदा ये कि जहाँ पे हम लोग को स्पेशल एडवाइस थी गवर्नमेंट की तरफ से कि सोशल डिस्टेंसिंग, हैंड वॉशिंग, स्टे एट होम, तो वी इनिशियली फॉलोड द लॉकडाउन वेरी वेल। और फिर आपने देखा होगा, अगर आप फॉलो करते हैं नेशनल न्यूज़ और मीडिया को, इंटरनेशनल न्यूज़ को, तो हमारा कर्व फ्लैट होना शुरू हो गया, हमारे केसेस कम हो गया, अब उन्होंने लॉकडाउन थोड़ा सा रिलैक्स कर दिया। और उसमें ये है कि जो सोशल डिस्टेंसिंग की बात है, वो हर एरिया के हिसाब से डिफरेंट है। जहाँ पे मैं रहती हूँ, वहाँ पे लोग people were very good with social distancing, तो it worked out really well. We didn't see many cases locality in our community. लेकिन लंदन में जहाँ पे सब कुछ बहुत टाइट है, लोग ज्यादा कंजेस्टेड एरियाज में रह रहे हैं, वहां पे सोशल डिस्टेंसिंग को इम्प्लीमेंट करना बहुत मुश्किल था। वहां पे भी सॉ अ वेरी हाई स्पाइक इन, बहुत ज्यादा केसेस ऊपर हो गए। तो वो एक ही है कि जो जितना अच्छा सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन कर सकते हैं, उतने अच्छे आप केसेस को कंट्रोल कर लेंगे। जो दूसरी बात है आपकी, वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है मुझे लगता है लोगों के लिए। उसमें ये है कि आपको क्या-क्या और सिम्पटम्स भी हो सकते हैं खाँसी और सांस की बीमारी के अलावा। तो उसमें से जो हमने देखा है लोगों को, दे प्रेज़ेंट विद एब्डोमिनल, यानी कि आपको डायरिया, लूज़ मोशंस और पेट की अपसेट के साथ भी आप प्रेज़ेंट किए हैं कुछ केसेस। और कुछ केसेस में आपको अम, ये भी आप देखते हैं कि आपके पास पेशेंट्स आते हैं और वो बहुत पैरानॉइड, बहुत हैलुसिनेशंस भी होती हैं उनको। लेकिन उसमें ये है कि आई हैवंट सीन अ केस ऑफ मेनिंजाइटिस एसोसिएटेड विद कोविड अभी तक। यानी दिमाग, लेकिन मेनिंजाइटिस का मतलब दिमाग का बुखार, दिमाग वो का नहीं बुखार, होता, लेकिन बाकी लेकिन सिम्टम होते हैं, ठीक है। बिल्कुल, लेकिन उसमें आपने कि आपने अच्छी हिस्ट्री लेनी है मरीज़ से और आपने अच्छे तरीके से एग्ज़ामिन करना है, क्योंकि बाकी जैसे हमने पहले बात की थी कि बाकी सारे डायग्नोसिस भी अभी भी एग्ज़िस्ट करते हैं और वो को-एग्ज़िस्ट कर सकते हैं कोविड या विदाउट कोविड। तो इसमें इट्स डाउन टू मीन्स कि आप फिज़िशियन तक आ जाएँ, देखें कि वो आप कैसा, आपको क्या, आपकी जजमेंट क्या कह रही है। लेकिन यू कैन हैव एब्डोमिनल मीन्स कि पेट के सिम्पटम्स हो सकते हैं, पेट की भी अपसेट हो सकती है इसके साथ, और साथ आपको बुखार और वो बाकी सारी जो अलामत हमने पहले डिस्कस की थी, वो भी हो सकती ठीक। हैं।